अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुदस्सिर इसहाक़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेरू ऑटोज़। दोस्तों, आज हम सुजुकी 110 ST 110 स्प्रिंटर सुजुकी स्प्रिंटर की टाइमिंग चेन चेंज करते हुए आपको दिखाएंगे। लिहाजा वीडियो मुकम्मल देखिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करें, और अगर किसी बात की समझ ना लगे तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।
ये दोस्तों वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि न्यू वीडियो आपको तक पहुंचती रहे।